بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا ومولانا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه الطيبين الطاهرين إلى يوم الدين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم فاذكروني أذكركم واشكروا لي ولا تكفرون فذکرون اوپر ولی اتم نعمتی علیکم میں اللہ پاک نے اپنی اتمام نعمت بشکل تعیین قبلہ اس لیے کہ واتممت علیکم نعمتی جیسے اکمال دین پر ارشاد فرمایا گیا ہے ویسے اکمل القبل اکمل الجہات کعبۃ اللہ کو قبلہ طے کر دینے کے باب میں بھی اتمام نعمت کا لفظ ارشاد فرما کر اب ارشاد فرماتے ہیں کہ جب میں نے تم پر اتمام نعمت کر دی تم پر زبردست منتخب برگزیدہ اور افضل و اکمل و اتم رسول و نبی کو مبعوث کیا تو اس کا تقاضا یہ ہے کہ فذکرون پس ان ساری نعمتوں پر تم مجھ کو یاد کرو میں تم کو اپنی عنایتوں سے یاد کرتا رہوں گا اور میری نعمت کی شکر گزاری کرو میری ناشکری و ناسپاسی مت کرو فذکرونی مجھے یاد کرو دیکھیے انسان کے اعمال دو قسم کے ہوتے ہیں بعض وہ ہیں جس کا دنیا میں مشاہدہ بھی ہوتا ہے جیسے تدریس تبلیغ تصنیف وغیرہ بعض وہ ہیں جن کا دنیا میں کوئی مشاہدہ نہیں ہوتا جیسے ذکر اللہ نماز وغیرہ پہلے جو اعمال ہیں جن کا دنیا میں کچھ نہ کچھ مشاہدہ ہوتا ہے نفس پر بڑے آسان ہیں لیکن جن اعمال کا اور جن اعمال کے ثمرے کا دیکھو اصل ہے ثمرہ اس کا ثمرہ دنیا میں نظر نہیں آتا اعمال اصل بات نہیں کر رہا ہوں میں اعمال کے ثمرے کی بات چل رہی ہے کہ درس و تدریس تصنیف کتب وغیرہ کا ثمرہ تو کبھی کبھی نظر بھی آتا ہے لیکن ذکر اللہ نماز وغیرہ یہ بڑے مشکل گزرتے ہیں طبیعت پر اس لیے کہ اس کا ثمرہ نظر نہیں آتا بے حد کٹھن گزرتے ہیں ان کے کرنے میں نفس بوجھ محسوس کرتا ہے اس کے آسان کرنے کا طریقہ یہ ہے کہ صرف ثمرات پر نظر نہ کرے صرف اس نیت سے کرے کہ وعدہ خداوندی ہے کہ اذکرکم جب تم مجھ کو یاد کرو گے تو میں بھی تم کو ضرور یاد کروں گا اور اصل تو یہی ہے کہ ہم مذکور رب بنے مطلوب رب بنے طالب ہم ہوں لیکن اس طالب بننے میں ہمارا مقصود و مطلوب یہ ہو کہ ہم مطلوب رب بنے دیکھیے صحابہ کرام نے اللہ رب العزت کی رضا کو مقدم رکھا تھا کہ اللہ ہم سے راضی ہو جائے تو خدا تعالی نے مرتے وقت جو بشارت سنائی اس میں بندے کی رضا کو مقدم کیا فرمایا ارجعی الی ربک راضیتن پھر مرضیتن بندے نے اللہ کی رضا کو ملحوظ رکھا تبھی تو فرمایا رضی اللہ عنہم ورضوا عنہ تو وہاں رضوان خداوندی کو مقدم کرنے کا نقطہ یہ ہے کہ صحابہ کے اعمال میں ہر وقت رضا خداوندی مقصود و مطلوب و مقدم رہتی تھی تو اللہ نے اس کا جواب یہ دیا کہ راضیتاً مرضیہ
जब मतलूब हासिल है तो उससे लज्जत वगैरह अगर न भी हासिल हो तो क्या हर्ज है। और इसी में कब्ज़ का इलाज है कि जब ऐसी कोई हालत पेश आए, समझे कि हमको न कब्ज़ मतलूब है न बस, तो हमारा मकसद तो ये है कि हम मतलूब व मज़कूरे खुदा बने और जो हालत हो हम उसमें राज़ी रहेंगे, वही अल्लाह का फ़ज़ल है। हज़रत ज़ामिन शहीद रहमतुल्लाह अलैह के फरमूदात में मिलता है कि ज़िक्र से मकसूद ये होना चाहिए फ़ज़कुरूनी अज़कुरकुम, कोई चीज़ का तालिब न बने। न तो ज़िक्र में मकसूद ये बनाए कि मुझ पर हालात हों, वारदात हों, नहीं, सिर्फ़ रज़ाए हक, जिसके लिए अल्लाह को जो मुनासिब होता है वही अता फरमाते हैं। किसी को ज़ौक शौक़ मैसर हुआ, किसी को कब्ज़, हर शख्स को उसके मुनासिब इनाम मिलता है। मसलन दुनिया में किसी को कपड़ा इनाम में मिला, किसी को रुपया, किसी को गल्ला, बस इसी तरह अल्लाह का मामला भी है। एक ज़ाकिर ने अपने शेख से पूछा कि मैं ज़िक्र करता हूँ मगर कोई असर उसका नहीं पाता, कोई नूर नज़र नहीं आता, ख्वाब तक नहीं दिखता। फरमाया कि ज़िक्र इसलिए है ही नहीं कि उससे कोई ख्वाब या नूर नज़र आए, ज़िक्र की गरज तो क़ुर्बे इलाही है। और ये साबित हो चुका कि ज़िक्र से क़ुर्ब होता है, फ़ज़कुरूनी अज़कुरकुम, ये क़ुर्ब हुआ। और हदीस क़ुदसी में भी है कि जो कोई मुझे याद करता है मैं उसको उससे बेहतर मजमे में याद करता हूँ। ये कोई कम समरा है कि हमारा ज़िक्र बारगाह खुदावंदी में हो, मलए आला में हो, तो कोई अगर ये कहे कि हमें ज़िक्र से कुछ समरा महसूस व मुशाहद नहीं होता, तो उसको ये जवाब दीजिए कि अज़कुरकुम, इससे बड़ा क्या समरा और क्या नतीजा चाहिए। अजीब इंसानों का हाल है कि ज़िक्र का समरा कुछ नज़र आना ज़रूरी है, नहीं नहीं, हाँ, ज़िक्र का महसूस असर तो ये है कि उस पर दवाम की तौफीक हो जाए। हज़रत हाजी इमदादुल्लाह साहब रहमतुल्लाह अलैह से किसी ने यही शिकायत की थी, फरमाया कि तुम्हारा काम यही है क्या कि तुम जुस्तजू करते रहो, हासिल हो या न हो आरजू करते रहो, और उस आरजू के चक्कर में उसके हासिल होने में इस्तेकामत और दवाम अल-ज़िक्र, ये उसका सबसे बड़ा असर है। एक साहब ने आकर हाजी साहब से अर्ज़ किया कि मैंने ताइफ में चिल्ला खींचा सवा लाख मरतबा अल्लाह के इसमें ज़ात और इस्मुल जलाला का विर्द और ज़िक्र किया मगर मुझे कुछ फ़ायदा नज़र नहीं आता। मुझे ऐसा लगता है कि आप मुझसे नाखुश हैं। फरमाया मैं नाखुश होता तो मुमकिन था कि तुम ये चिल्ला पूरा कर लेते। बाज़ वक्त किसी की इमदाद हमारे साथ होती है और हमको उसका इल्म भी नहीं होता। तो जो शख्स ज़िक्र पर मुदावमत करता है उसके साथ अल्लाह की मदद होती है, अगरचे कोई महसूस अलामत उसकी हमें नज़र ना आए। इससे ज़्यादा क्या चाहिए कि अज़कुरकुम, अल्लाह की मईयत हासिल हो जाए। नज़र आना कोई ज़रूरी थोड़ा है, कैफियात नज़र नहीं आती, कैफियात नज़र नहीं आती, हाँ, कैफियात अक्सर महमूद होती हैं लेकिन मकसूद नहीं होती कि वो नज़र आ जाएं। महमूद वो अम्र हसन होता है कि उसके हुसूल व अदम पर दारोमदार न हो, जैसे दवा मीठी है, महमूद है, मगर मकसूद नहीं है, मकसूद तो शिफा है। महमूद और मकसूद में फ़र्क है।
मकसूद गरज को कहते हैं और मकसूद के हुसूल व अदम हुसूल पर अफ़आल व अमाल का मदार होता है और महमूद के हुसूल व अदम हुसूल पर मदार नहीं होता। मैंने फ़र्क समझाया, दवा करना, दवा का मीठा होना ये महमूद है लेकिन मकसूद शिफा है। अगर शिफा के साथ साथ दवा मीठी भी हो तो बहुत अच्छा, लेकिन अगर शिफा हासिल हो रही है मगर दवा कड़वी है तो भी पीना तो चाहिए, इसलिए कि मकसूद है। लेकिन अगर मकसूद हासिल नहीं है, अब दवा चाहे कितनी ही मीठी, खुशगवार, खुश जायका ही क्यों न हो, ऐसी दवाओं का पीना गलती है। यही हाल वारदात व कैफियात का होता है कि जब किसी अमल में वो शराइत मौजूद हों जिनकी हिदायत शरीयत ने दी है या वो शराइत जिनकी अहलुल्लाह तालीम फरमाते हैं तो फिर परवाह नहीं करनी चाहिए। अगर अच्छे हालात महसूस हों, वरना कुछ रंजीदा नहीं होना चाहिए, लेकिन अगर वो शराइत मौजूद नहीं हैं तो चाहे फिर ज़ाम में मेराज ही क्यों न होने लगे लेकिन उसको जुलाहे वाली मेराज समझेंगे बकौल हजरत थानवी रहमतुल्लाह अलैह के। इसलिए कि अलहाइकु इदा सल्ला यौमैनी इंतज़र अल-मेराज, वो सिलसिले शैतानी होता है, ये खौफनाक चीज़ होती है कि हज़ारहा मखलूक खुदा उसकी बदौलत ईमान खो डालती है। ये जोगी, दहरिये, कादियानी सब ऐसे ही खप्त में तो रहते हैं। हकीकत यह है कि वक़ैदना लहुम कुराना फ़ज़ैनू लहुम मा बैन अईदीहिम व मा खल्फहुम, और हकीकत यह है कि वकदालिक जअलना लिकुल नबीय्यिन अदुवन शयातीन अल-इंस वल जिन يوحي بعضهم الى بعض زخرف القول غرورا। حقیقت یہ ہے کہ وكذلك زينا لكل امه عملهم, اور حقیقت یہ ہے کہ افمن زين له سوء عمله فرآه حسنا। دیکھو کشف و کرامت, رؤیا صالحہ یہ ٹھیک ہے مگر مقصود نہیں ہے, اس کو اچھے طریقے سے समझना चाहिए। अगर ये खप्त निकल गया तो फिर जिक्र के समरात नज़र न भी आए तो भी इंसान तरके जिक्र नहीं करता। फरमाया फ़ज़कुरूनी अज़कुरकुम, और दोनों जिक्र की नौईयत अलग अलग है, जिक्र इबाद अलग होगा और जिक्र इलाही अलग होगा। इसी को साहिब किताब इरशाद फरमाते हैं कि फ़ज़कुरूनी, तुम मुझको याद करो, तुम्हारे याद करने की शक्ल होगी बिस्सलाती व तस्बीही व नहवीही, नमाज, तिलावत कुरान, तस्बीह, इताअत रब, इस्तेहज़ार अज़मत रब, ये सब इसमें जोड़ लो, तुम इस तरह मुझको याद कर लो। अज़कुरकुम, मैं तुम्हें याद करूँगा, मैं तुम्हें याद करूँगा। एक शक्ल तो सीधी यह है कि कील मानाहू जाज़ीकुम, यानी मुजाजातन, खुदा की तरफ से बदला दिए जाने को जिक्र से ताबीर किया, तो अल्लाह याद नहीं करता। इन्होंने मुताखिरीन की तफसीर की तरफ मैलान इख्तियार किया है हजरत सियूती अलैहिर रहमान ने, वरना हम यही कहेंगे मुतकद्दिमीन के कौल के बमूजब कि अल्लाह याद करता है जैसा उसकी शायन शान हो। लेकिन साहिब जलालैन कहते हैं कि अज़कुरकुम ऐ उजाज़ीकुम, लेकिन अल्लाह की वो जज़ा जज़ाए ज़िक्र है, लिहाजा उस जज़ा को ज़िक्र का नाम दिया गया। बाज़ मुफस्सिरीन बहुत अच्छी बात फरमाते हैं, तुम मुझको माज़रत करके याद करो, मैं तुमको मग़फ़िरत करके याद करूँगा। बाज़ों ने फरमाया तुम मुझको सनाअन याद करो, मैं तुमको अताअन याद करूँगा।
तुम मुझको सुवालन याद करो, मैं तुमको नवालन याद करूँगा। तुम मुझको तौबा करके याद करो, मैं तुमको अफ़ुए हौबा करके याद करूँगा। तुम मुझको इखलास से याद करो, मैं तुमको खलास से याद करूँगा, खलास मिनन्नार। तुम मुझको मुनाजात से याद करो, मैं तुमको नजात से याद करूँगा। ये है फ़ज़कुरूनी अज़कुरकुम। जी हाँ, और फ़ज़कुरूनी मुतलकन फरमाया। मुफस्सिरीन लिखते हैं, ज़िक्र लिसानी से भी याद करो, ज़िक्र कल्बी से भी और ज़िक्र हाली से भी। किस तौर पर? कि अपने तमाम अक्वाल अफ़आल और अहवाल शरीयत के मुताबिक बना लो, और तमाम अनवाए ज़िक्र से मुझे याद करो। मतलब मेरी अस्माओ सिफात का भी ज़िक्र करो, अहकाम और हलाल व हराम का भी ज़िक्र करो, मेरे नियम और इम्तिनानात व एहसानात का भी ज़िक्र करो। हर जगह हर मौके पर मेरा ज़िक्र करो, हर मरहले और हर कदम पर मेरा ज़िक्र करो। काम शुरू कर रहे हो तो बिस्मिल्लाह पढ़ो, शैतानी असर से बचना हो तो आऊज़ु बिल्लाह पढ़ो, ताज्जुब हो तो सुभानअल्लाह पढ़ो, शुक्र हो तो अल्हम्दुलिल्लाह पढ़ो, बड़ाई हो तो अल्लाहु अकबर पढ़ो, बेजारी हो तो अस्तग़फिरुल्लाह पढ़ो, बुराई हो तो ला हौल वला कुव्वत इल्ला बिल्लाह पढ़ो, अच्छाई नज़र आए तो माशाअल्लाह कहो, आज़्म हो तो इंशाअल्लाह कहो, ताकीद करनी हो तो वल्लाह कहो, तशक्कुर करना हो तो जज़ाकअल्लाह कहो, और दुआए बरकत देनी हो तो बारकअल्लाह कहो, और मुसीबत आए तो इन्ना लिल्लाह कहो। बस फ़ज़कुरूनी, मुझे याद करो। मकसद ये है, तुम मुझे याद करो, हर हालत में मुझे याद करो, मेरा इस्तेहज़ार रखो, मेरी तालीमात पर चलो, तो मैं भी तुम्हारी रियायत करूँगा, मैं तुम्हें याद करूँगा, मैं तुम्हारी तरफ नज़र करम हमेशा रखूँगा। तुम मुझको मुस्तहज़र रखोगे तो मुझको तुम हर जगह हाजिर भी तुम्हारी मदद के लिए पाओगे। ये है बड़ा जामिअ जुमला। वफ़िल हदीस मुत्तफ़क़ रिवायत में आया अनिल्लाह हदीस कुदसी में, कि मन ज़करनी फ़ी नफ़्सी ही, जो मुझे दिल में याद करता है, ज़करतुहु फ़ी नफ़्सी, मैं उसको तन्हाई में याद करता हूँ, वमन ज़करनी फ़ी मलइन, और जो मुझको मजलिस में बैठकर याद करता है, ज़िक्र इज्तिमा की तरफ भी थोड़ा सा इशारा साबित हो सकता है, जो मुझको जमात में बैठकर याद करता है, ज़करतुहु फ़ी मलइन खैरिम मिन मलइही, तो मैं उसको उससे बेहतर जमात में यानी फ़रिश्तों की जमात में उसको याद करता हूँ। ज़िक्र करो, ज़िक्र के फ़ज़ाइल भी बहुत आए। सबक अल-मुफर्रिदून वहुम अज़्ज़ाकिरून अल्लाह कसीरन वज़्ज़ाकिरात। एक रिवायत में आया, ला यक़ुदु क़ौमुन यज़्कुरून अल्लाह इल्ला नज़लत अलैहिमुस सकीनतु इला आखिरिल हदीस। एक रिवायत में आया, इन्नल्लाह युबाही बिहिमुल मलाइका बिहिम यानी बिज़्ज़ाकिरीन। एक रिवायत में आया, ला यज़ालु लिसानुका रतबन मिन ज़िक्रिल्लाह तआला। एक हदीस में फरमाया, रियाज़ुल जन्नति हिया मजालिसु ज़िक्र। एक हदीस में फरमाया कि मसलुज़्ज़ाकिरी कल हय्यी, और क़ुरान करीम में ज़िक्र 10 तरीक़ों से ज़िक्र हुआ है। मुतलकन आया, उज़्कुरुल्लाह ज़िक्रन कसीरा, मुक़य्यदन आया, वज़्कुर रब्बका फ़ी नफ़्सिका तज़र्रुअन व ख़ीफ़तन व दूनल जहरि मिनल क़ौल बिल ग़ुदू वल आशाल वला तकुन मिनल ग़ाफ़िलीन। ज़िक्र की ज़िद गफलत से नहीं की शक्ल में भी ज़िक्र का हुक्म आया, मैंने पढ़ा, ला तकुन मिनल ग़ाफ़िलीन। दवा में ज़िक्र पर फलाह को मौकूफ़ करार दिया, कि वज़्कुरुल्लाह कसीरन लअल्लकुम तुफ्लिहून। ज़ाकिरीन की तारीफ व बशारत आई, इन्नल मुस्लिमीन वल मुस्लिमाती में आया, वज़्ज़ाकिरीन अल्लाह कसीरन। कसीरन की क़ैद कहीं नहीं लगाई, सिर्फ वज़्ज़ाकिरीन में लगाई, जैसे एक जगह आया, उज़्कुरुल्लाह ज़िक्रन कसीरा, इससे भी अहमियत मालूम होती है। तो वज़्ज़ाकिरीन अल्लाह कसीरन वज़्ज़ाकिरात बशारत आई, अअद्दल्लाहु लहुम मग़फ़िरतन व अजरन अज़ीमा। मुअरिज़ीन अन ज़िक्र के लिए खुसरान की वईद आई,
ला तुल्हिकुम अमवालुकुम वला औलादुकुम अन ज़िक्रिल्लाह वरना वमन यफअल ज़ालिका फऊलाइका हुमुल ख़ासिरून। ज़िक्रुल्लाह का बदला, ज़िक्रुल्लाह फरमाया फ़ज़कुरूनी अज़कुरकुम, ज़िक्रुल्लाह को सबसे बढ़कर इबादत करार दिया गया कि वला ज़िक्रुल्लाह अकबर। अब कोई कहे कि नमाज भी उससे बढ़कर नहीं हो सकती, नहीं, नमाज है तो लिज़िक्री व अकीमिस्सलात लिज़िक्री, लिहाजा वला ज़िक्रुल्लाह अकबर मंतिकी मुकदमा मिलाओ। आमाले सालिहा को ज़िक्रुल्लाह पर ही ख़त्म किया गया है। देखो लितुकब्बिरुल्लाह अला मा हदाकुम रमज़ान के रोज़ों के बाब में भी आया और क़ुरबानी के बाब में भी आया। फ़ैदा क़ज़ैतुमुस्सलात फ़ज़्कुरुल्लाह, ज़िक्र बादस्सलात का सबूत इस आयत से हो रहा है और जमा के सेगे के साथ है। फ़ैदा क़ज़ैतुम मनासिककुम फ़ज़्कुरुल्लाह कज़िक्रिकुम आबाकुम, फ़ैदा क़ज़ियतिस्सलातु फ़ंतशिरु फ़िल अर्दि वबतगू मिन फ़ज़लिल्लाहि वज़्कुरुल्लाह कसीरन। और ज़ाकिरीन ही के बाब में आया कि वो आयात इलाहिया से मुंतफ़ होते हैं। इन फ़ी ख़ल्क़ अस्समावाति वल अर्दि वख़्तिलाफ़िल लैलि वन नहार लआयातिल लिउलिल अलबाब अल्लज़ीन यज़्कुरूनल्लाह। तमाम इबादत व आमाल की रूह ज़िक्र को बतलाया गया कि अकीमिस्सलात लिज़िक्री। जिहाद तक में फरमाया कि इदा लकीतुम फ़िअतन फ़स्बुतु वज़्कुरुल्लाह कसीरन लअल्लकुम तुफ़्लिहून। और हज़रत हकीमुल इस्लाम नवरल्लाहु मरकदहू फरमाया करते थे, ज़िक्र की हकीकत है अज़मत रब का इस्तेहज़ार करना। और जब अज़मत रब उसका इस्तेहज़ार होता है तो दिलों को तुमानीनत व सकीनत की कैफियत हासिल होती है। इसी को फरमाया कि अला बिज़िक्रिल्लाह तत्मइन्नुल क़ुलूब, जब बड़े का सायास सर पर हमेशा रहता हो तो फिर आदमी इत्मीनान की कैफियत में होता है। जब अल्लाह अल्लाह किया जाएगा तो उसके साये का इस्तेहज़ार, उसके इहाते इल्मिया का इस्तेहज़ार, उसकी मईयत खासा का इस्तेहज़ार रहेगा। इसलिए फरमाया कि फ़ज़कुरूनी अज़कुरकुम। आगे फिर शुक्र का हुक्म है, इसको हम इंशाअल्लाह आइंदा नशिस्त में पढ़ेंगे। اللهم اجعلنا من الذاكرين ولا تجعلنا من الغافلين وصلى الله على النبي الكريم।